ठीक है भाई, इसको यहाँ से अपने ऑन करना है। ठीक ये है इसके प्रोग्राम है, ठीक कार्टन, ये डिस्प्ले पर टाइम शो कर रहा है, ठीक है। ठीक है। ये देखिए जो सा प्रोग्राम है, हर प्रोग्राम का अपना टाइम है, ठीक है। सही हो गया। ये देखिए अभी मैंने लगाया था 50 मिनट पे, ठीक है। 50 मिनट को लगाने के बाद अपने इसे यहाँ से स्टार्ट कर देना है। ठीक है ये भी आपकी स्टार्ट होगी, ठीक है। ठीक है। अभी मशीन रनिंग शुरू होगी, ठीक है। सही है। आपने दोबारा से ऑफ करना है। ये अभी मशीन आपकी ऑफ होगी, ठीक है। ज़ीरो डिस्प्ले होगी, ठीक है। ठीक है।